प्रेम प्रकाश आश्रम आदर्श नगर स्वामी माधवदास दरबार में पूर्व निर्धारित कार्यक्रम अनुसार आज 18 तारीख को परम श्रद्धेय संत शिरोमणि स्वामी परमहंस भगत प्रकाश जी जयपुर से पधारे थे और अनेक श्रद्धालु, अनेक संतजन, अनेक शहरों से यहाँ पधार कर आज इस अनावरण कार्यक्रम में अपना स्थान दिया है। स्वामी भगत प्रकाश जी ने सुबह इस प्रोग्राम की शुरुआत स्वामी माधवदास सर्किल से आरंभ की। स्वामी माधवदास सर्किल से लेकर मंदिर तक 107 कन्याओं द्वारा पुष्प वर्षा की गई। स्वामी बसंतराम दरबार प्रेम प्रकाश आश्रम दिल्ली गेट के महंत ने भी इसमें अपना सानिध्य दिया। अनेक श्रद्धालु विदेशों से और अनेक बाहर शहरों से आज पधारे थे। स्वामी भगत प्रकाश जी ने आम जन को सत्संग के द्वारा यह संदेश दिया कि इस अमूल्य जीवन को सेवा और सिमरण से ही पार पहुंचाया जा सकता है। सेवा, मानव सेवा और जीव की सेवा बहुत आवश्यक है और उसके साथ साथ प्रभु सिमरण भी बहुत आवश्यक है। इसी संदेश के साथ उन्होंने दोपहर को 12 बजे तक आम लोगों के लिए संदेश और सत्संग किया। उसके बाद आम जनता के लिए भंडारे का आयोजन किया गया। यह प्रोग्राम आज दोपहर 2 बजे तक यहाँ हज़ारों की संख्या में आए हुए श्रद्धालुओं के द्वारा हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। मैं सेवादारी हरिचंद नानी। गीता देवी नाम की महिला थी, उसने बताया कंचन नगर में वो रहती है और 5-7 दिन से वो घर पे नहीं थी, बाहर गया हुआ था पूरा परिवार। उसने बताया कि साहब मेरे घर में किसी ने प्रवेश करके चोरी कर ली है। ठीक है, उसकी रिपोर्ट है, उस पर मुकदमा दर्ज कर दिया। ये सही हमारे होशियार सिंह जी उनको मौके पे भेज दिया और जांच कर रहे हैं, पता कर रहे हैं इस बारे में। क्या क्या चोरी हुआ, क्या मामला? वो बता रही है जैसे कुछ हमारे ऑर्नामेंट्स थे, कुछ कैश पैसे थे उस वगैरह, वो तफ्तीश से कर रहे हैं बिल्कुल, है ना। ठीक। आप बाल कलाकार हैं, कौन सी फिल्म या सीरियल से आपकी शुरुआत हुई थी? बार बार देखो फिल्म। उसमें क्या रोल था आपको? यंग सिद्धार्थ मल्होत्रा, कटरीना कैफ। उसके बाद आपने कौन कौन सी फिल्में की? मैंने अक्षय कुमार की केसरी की, सांडकिया की, बहुत सारी टीवी सीरीज की है, सीरियल्स की है। उनके नाम बताइए, आपने कौन कौन सी टीवी सीरियल की? तारक मेहता का उल्टा चश्मा, अनामिका, गुस्ताख दिल और बहुत सारी टीवी सीरीज। अब आपके कौन कौन से टीवी सीरियल या फिल्म आने वाली? अभी तो मेरी वेब सीरीज आने वाली है नेटफ्लिक्स के लिए और हॉटस्टार के क्या दुआ मांगी आपने गरीब नवाज के दरबार में? लिए। इंशाल्लाह अगली बार पूरे घर वालों के साथ। नाम बताइए आपको। मेरे अब्बा के साथ और मेरी अम्मी के साथ। आपका नाम बताइए। फैसल वाटली वाला। जी भैया, क्या हुआ था? क्रेडिट कार्ड द्वारा धोखाधड़ी हुई सर ना, और 18 नवंबर से जो 25 नवंबर जो ट्रांजैक्शन हुआ वो मेरे द्वारा नहीं हुआ था। उसका मैसेज मुझे जनवरी में प्राप्त हुआ और फिर बिल जनरेट होकर आ गया, तब मेरे को मैसेज मिला। तो मैं बैंक में भी गया, भागादौड़ी करी, तो बैंक वालों ने कोई संतोषप्रद जवाब नहीं दिया। बोला इस पे आप बैंक को, महाराष्ट्र में इनका हेड ऑफिस है, वहाँ मेल कीजिए, वहाँ क्या होता है। फिर मैं एक डेढ़ महीना इससे भागता रहा तो कोई जवाब नहीं मिला। फिर किसी ने कहा एफआईआर दर्ज कराइए। तो अब आगे देखिए क्या होता है। और एक मैं मध्यम परिवार से हूँ और जो मेरे साथ गबन हुआ 25,353 रुपये का हुआ है। नहीं, किस तरह का कोई फ़ोन आया था, क्या हुआ था आपके साथ? नहीं, कोई फ़ोन वोन वगैरह नहीं आया, न मेरे द्वारा कोई OTP शेयर हुआ है, न पासवर्ड। तो ऐसे कैसे आपके पैसे निकल गए सर? ये अब यही तो मैं, कौन सा बैंक था, कहाँ से? बैंक ऑफ बड़ौदा, अलवर गेट है। हाँ,
उन्होंने क्या कोई जवाब सही दिया या नहीं नहीं दिया। वहाँ मैडम बैठी है, क्या कहते कॉन्टेक्ट बेस पे बोला आप एक एप्लीकेशन लिख जाइए, आगे हम कार्यवाही करेंगे। ये घटना कब हुई थी आपके साथ? ये मेरे को जो मैसेज प्राप्त हुआ था ये 20 जनवरी को जी, तो आपने रिपोर्ट कराई फिर जनवरी में। और आज मुकदमा दर्ज कराया? हाँ। कौन से थाने में? अलवर गेट था। आपका नाम? बलवीर सिंह सोलंकी। जी सर, आज जो आए हैं, आज राजस्थान पटवार संघ ने अपनी समस्याओं के संदर्भ में निबंधक महोदया से एक चर्चा और विचार विमर्श किया। हमने पूर्व में 15 जनवरी को एक पत्र लिख करके ये अवगत कराया था कि हमारे पटवार संघ की समस्याओं के संबंध में एक बैठक का आयोजन करें। फिर 30 जनवरी को हमने पुनः उनको पत्र भेजा और आज इस संबंध में हमारी निबंधक महोदया से बात हुई। उन्होंने सभी बिंदुओं पर सकारात्मक रूप अपनाते हुए बातचीत की और जो राजस्व मंडल स्तर के जितने भी बिंदु थे उन सभी पर शीघ्र ही निस्तारण का उन्होंने हमें वायदा किया है और साथ ही जो राज्य सरकार स्तर के मुद्दे हैं उन पर भी अपने राजस्व मंडल से जो भी अभिशंसा होगी वो शीघ्र ही राज्य सरकार को भिजवा दी जाएगी, ऐसा उन्होंने वादा किया है। और ये कहा है कि इन सभी समस्याओं के संदर्भ में जो कार्य किया गया है उनकी प्रगति के संबंध में 24 फरवरी को पुनः हमारी राजस्व मंडल स्तर पर एक बैठक का आयोजन होगा जिसमें आगामी रणनीति बनाई जाएगी। मैं राजेंद्र कुमार निमीवाल, प्रदेश अध्यक्ष राजस्थान पटवार संघ। जी सर, कितनी नई बसें आई थी और आज कितनी रवाना की गई हैं? अजमेर व आगर को 4 नई बसें मुख्यालय जयपुर से प्राप्त हुई थी और चारों का रजिस्ट्रेशन आरटीओ अजमेर से हो चुका है और चारों कल से मार्ग पर भेज दी जाएगी। एक बस को आज मार्ग पर भेज दिया गया, बाकी तीनों कल से मार्ग पर जाएगी। आज पहली बस कहाँ गई है? आज हमने ट्रायल के तौर पर इसको केकड़ी भेजा है, केकड़ी अजमेर के रूट पर। क्या सुविधा है खास इस बस में? बसों में जो नया है वो तो इसका BS4 इंजन है। इससे पहले BS3 इंजन की गाड़ियाँ थी और इन गाड़ियों में एक SOS की सुविधा है, यानी कि पैनिक बटन है जिससे ड्राइवर को पता लग जाता है अगर किसी को कोई परेशानी हो तो। और इसके अलावा एक डिस्प्ले बोर्ड नया दिया है और पब्लिक एंटरटेनमेंट के लिए इसके अंदर म्यूज़िक सिस्टम और ये सब नई चीज़ें हैं। यात्री को किस तरह की सुविधा मिलेगी? यात्रियों के लिए और विशेष तौर पर अलग से इसमें चार्जिंग पोर्ट है जिससे कि हर सीट पर 2-2 चार्जिंग पोर्ट है। तो मोबाइल चार्ज जो कि आजकल का सबसे ज़्यादा यूज़ में आने वाली चीज़ है, तो अभी उसको आप चार्ज कर सकते हैं मोबाइल में। सीटें कम कर दी है पहले से, जो बसों में सीटें ज़्यादा थी उसमें कम कर दी है 1-2 वो ऐसा नहीं है, वो सीटें उतनी ही हैं। वो आगे के केबिन में जो सीटें होती थी उनको कंसीडर नहीं किया गया है, बाकी सीटें पीछे जितनी थी उतनी ही हैं। सर स्टेशन के बारे में अब बताया जाएगा आने से पहले? हाँ बिल्कुल, डिस्प्ले पे। हाँ, वो तो डिस्प्ले बोर्ड है, उसके अलावा माइक भी दिया है, वो सब ड्राइवर्स को ट्रेनिंग दी जाएगी बाद में। बाकी बसें कब रवाना होंगी? बाकी बसें कल सुबह रवाना होंगी। ये भी कौन से आगर को मिली सर? ये अजमेर आगर है। ठीक, आपका परिचय? गत 29 जनवरी 2020 को ब्यावर के 45 कियोस्कों को ब्यावर प्रशासन द्वारा झूठी सूचना पे बंद कर दिया गया था। सूचना ये थी कि श्रम विभाग द्वारा ये लोग जो भी श्रम विभाग डिपार्टमेंट द्वारा जो फैसिलिटीज होती है उनका ये लोग एक्स्ट्रा अमाउंट चार्जिंग करते हैं, लेकिन सूचना झूठी थी। बिना किसी सूचना के इन लोगों ने तुरंत प्रभाव से उनको बंद कर दिया। चूँकि 45 कियोस्कों की संख्या बहुत ज़्यादा है, अभी वहाँ वर्तमान में वहाँ आमजन परेशान हो रहे हैं और जो 45 कियोस्कों में के अंदर जो राशन के जाति मूल के जो सारे फार्म चढ़े हुए थे वो आज सब लोग परेशान हो रहे हैं, क्योंकि ना वो फार्म प्रिंट आउट कर सकते हैं ना भर सकते हैं। पटवारी की वैकेंसियाँ अलग चल रही, बहुत सारी वैकेंसी चल रही हैं, ना उनके वो लोग फार्म भर पा रहे हैं और आमजन वहाँ परेशान हो रहे हैं। इसी के मार्फत आज सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के ACP कलेक्टर महोदय अतिरिक्त जिला कलेक्टर को 45 जने जो मित्रा क्यू जिनकी आईडी बंद हुई थी उन लोगों ने सर को आज शांतिपूर्वक ज्ञापन दिया है कि उन आईडियों को पुनः सुचारू रूप से जितना जल्दी हो सके वो चालू किया जाए, जिससे राजस्थान सरकार द्वारा योजना मित्रा के माध्यम से जो काम हो रही है उनको सुचारू रूप से वो लोग चालू करें और उनका लाभ आम जन तक पहुँच सके। रोहित कुमार चिपा, डिवीजनल हेड ई-गवर्नेंस।
करें, ज्ञापन अलग से मिलवा दूंगी पर ज्ञापन के साथ आए जी हम 13 तारीख से धरने पे थे। वहाँ 24/7 धरना चल रहा था और हम NPR, NRC और CA के खिलाफ ये धरना दे रहे थे। और आज हमने ज्ञापन सौंपा है कलेक्टर साहब को, हमने सिटी मजिस्ट्रेट को नहीं सौंपा है और हमने कलेक्टर साहब को सौंपा। क्या मांगे थी आपकी? जी हमारी मांगे हैं NRC, CA और NPR के खिलाफ हमारी मांगे हैं, क्योंकि NRC और CA और NPR ये हमारे संविधान के खिलाफ है सबसे पहले। और ये जो CA है ये हमारी अनुच्छेद 14 और 15 को पूरी तरीके से हानि पहुंचा रहा है। और हम हमारे संविधान को बचाने के लिए आगे भी ऐसे लड़ते रहेंगे। हमें जितना मौका मिलेगा हम इस बात को अपनी सरकार के सामने रखते रहेंगे। आपका नाम? मेरा नाम फौजिया खान। मैम आज आप लोग रैली निकाल के आए हैं, जी सर। निकाली रैली और क्या है? देखिए सर, ये तो सबको पता है कि NRC क्या है। हमने उसके खिलाफ ही निकाली है, क्योंकि इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी लॉ नहीं है कि आप रिलीजन पे सिटीजनशिप दे। ये अगेंस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है, तो हम इसके अगेंस्ट में ही हमने ये रैली निकाली है। और हमने ये जो ज्ञापन दिया है ये ज़िला कलेक्टर साहब को दिया है, हमने सिटी मजिस्ट्रेट साहब को नहीं दिया है। 13 तारीख से बैठे हुए हैं सर हम। अभी हमने ये पोस्टपोन किया है। वी विल कंटिन्यू आफ्टर फ्यू डेज। किसके नाम दिया ज्ञापन सर कलेक्टर साहब का, राष्ट्रपति, इन सबको दिया है ये कलेक्टर। और वेन एवर इट इज़ रिक्वायर्ड हम आएंगे, फिर से धरना देंगे। ये काला कानून नहीं, बिल्कुल जी, अगर ये वापस नहीं लिया तो हम वापस धरना देंगे। ठीक है, आपका नाम बताइए। मेरा नाम कौसर चिश्ती है। हाँ, निर्देशानुसार जो 60 फीट पे रोड पे जो थे विवाह समारोह स्थल और हमारे द्वारा नोटिस उनको दिए गए थे, उसके बाद भी वो राशि जमा नहीं करवा रहे थे। तो ऐसी लिस्ट में 3 विवाह समारोह स्थल थे, गोविंदम, टोरंटो और लालगढ़िया पैलेस। जो गोविंदम था उन्होंने RTGS करवा दिया था 15 तारीख को, जिसकी चिट्ठी हमें 17 तारीख को प्राप्त हुई, इसीलिए उनकी सीजिंग रोक दी गई। और जो टोरंटो थे उसने मौके पे ही 81,551 रुपये जमा करवा दिए थे, इसीलिए उनकी भी सीजिंग कर दी गई। जो लालगढ़िया थे इसमें 11,51,000 हमारे बाकी थे, लेकिन इनके द्वारा मौके पे भी इस तरह का कोई पैसा जमा नहीं करवाया गया था, इसीलिए उनको हमने नियमानुसार सीज कर दिया। टोटल कितने लोगों को नोटिस दिए थे? नहीं, जिनको दिए थे काफ़ियों के पैसे आ चुके थे और जो 16 है हमने रजिस्टर्ड कर लिए हैं। 60 फुट पे जो है 60 फुट या 60 फुट से ज़्यादा पे जो है 16 को हमारा यहाँ रजिस्टर्ड थे। 3 की ये कार्रवाई चल रही है। इसके बाद भी जो भी जिन्होंने पैसा नहीं जमा कराया उनकी भी यही कार्रवाई चालू रहेगी। नहीं, वसूली का कोई टारगेट नहीं है हमारे। तो ये है कि जब तक विवाह सारे समारोह स्थल हैं उनकी 19-20 की राशि हमें लेनी है, 20 मार्च तक की राशि।